चालू में वीडियो पार्ट 5 देखो वीडियो में लियो बाहर तो सो जाओ सजाए भी तुमने कद सो जाओ मैं भी सो हिला यार मगर सही रात जागो हिला तो भी समझ में कोई बात काय मारते हैं प्लेटा सो जाओ बात अरे मैं लाइट करो तो वो भूल ही गए आप लोग करे आजा आप लोग तेल वाले तो रोटी कैसे है तो अभी मैं खरी कर लाइट जाओ देखियो एक बार ट्रैक्टर को ना देख रहा हो अरे भागियो अरे यो काया बिगाड़ा ट्रैक्टर तनाती जल्दी रंडवा पड़लो जो तन पेट्रोल भी था टैंकर लेगा और काल तक आज इधर तन टैंकर पुराने रहते तो काय एक जोड़े की गलती से काल एक जोड़े काल मिस्त्री गाड़ी काल में रोल डाल के कहीं जोड़े थी और जो काले बोले गाड़ी सारे काले बुला रहे थे तो लिखा तना टीवी का ट्रेन कुर्सी पड़ी इसमें संगीत की इसमें गाना की कोई गलती नहीं है ये गाना है मकान मुझे भी पेट्रोल को रेस्ट देकर टापू को लेकर आए इसलिए मैं इसमें इसमें गाना कजोर की कोई गलती नहीं है और हमें संगीत मेरी गलती तो सुनेंगे तो ट्रॉली तो रंडी चलो ये ट्रैक्टर चलो ये बाहर रहा खोल रहा था ऐसा खोल लिए ट्रैक्टर ना लाइन तक बना देते बंदे ले आ जाओ उठा तो ले चलो भैया ले चलो
पकड़ो लकड़ा एक मत लगा होला अब आ जाओ राउंड काटेवा ये आ जाओ फिर राउंड काट रहा कुछ राउंड काट रहा अब अपना दिन का चलो भाई थारी बहन अब दफना दी साथ ही राम राम से तुम वीडियो तो को लगी हो ये वीडियो में ठंडे होता लग बनाया क्या हो अरे मजा बताए बनाए लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए। मिलेला अब न छठवा पाठ में राम नाम सा चला तो